Hello, my dear students. So this is your science lecture for third standard. And before watching the lecture, remove your textbook. And we are going to continue the chapter of your science, chapter number one. This is your second lecture of chapter living and non-living things. Okay. So just remove page number 198 of your textbook. And in the first lecture, you are very well known what is living thing, what is non-living thing. Living things kisko bolte, non-living things kisko bolte. Living things which can breathe, which can move from one place to another are known as living thing. And living things have some characteristics. Living things ke paas kya kya characteristics hai? Living things can move. Okay, so this. Characteristics of living things are, it is given in your book. You can refer your book also before seeing this. The characteristics are, first is movement, that living things move from one place to another. Living things kya karte, they move from one place to another. The second one is growth. They grow, means from like from small plant, a baby plant grows into a big tree. So it is known as growth. Next is reproduction, means producing young ones, means they give birth to young ones. Hen give eggs and it gets converted into chicks. Human gives babies, dog give puppies. It is known as reproduction. Next is your need, N-E-E-D, need for food. Means all living things need food. हर living things को क्या किस चीज़ की ज़रूरत है? Food की ज़रूरत है. For their survival, मतलब उनको जीने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत है? Food. Then sensing the changes. Means environment change, like rainy season आता, summer season, winter season, whatever may be the season. तो वो season को हम क्या कर सकते हैं? Sense that season and we can see the change in the environment. Agar dhoop rahi to hum hat pehante hain, agar barish hai we take umbrella, we wear raincoat. In the same way, sensing the changes. And the most important thing, breathing, taking breath. Sabse important living things ko live karne ke liye kya chahiye, that is oxygen, air. It is good for their breathing. Next we will start, before starting the chapter, we will just revise little bit. Circle the natural non-living things green and man-made non-living things red. Okay, हमें क्या circle करना है? Red color से हमें circle करना है man-made non-living things and green color से circle करना है natural non-living. So man-made house, okay, then car, houses, car and slide are man-made non-living things. मतलब houses किसने बनाया? इंसान ने. So they are known as man-made. Then car is made by humans, so it is also man-made non-living thing. Non-living thing क्यों? Because it cannot move from one place to another. In the same way, slide cannot move from one place to another. Roads. So these are man-made non-living things. So the next is green color natural non-living things. Natural non-living things is lake ko oxygen ki zarurat nahi rehti, food ki zarurat nahi rehti, aur lake one place se another move nahi karta. Next is your mountains. Next is your trees. Then your valleys and the hills. These are non-living things, natural non-living things. मतलब lakes human नहीं बना सकते. बारिश के वजह से lake form होते हैं. Mountains, there's deposition of stones के वजह से mountains form होते हैं. In the same way,
ट्रीज आर ग्रोन नेचुरली, सो दे आर मेड बाय नेचर. मतलब ये किसने बनाया? नेचर ने बनाया. दैट इज वाई इट इज नोन एज नॉन लिविंग थिंग्स. ओके, नाउ नेक्स्ट वी विल गो टू चैप्टर पेज नंबर 198 ऑफ योर टेक्स्ट बुक. आप लोग 198 पेज नंबर निकालेंगे ऑफ योर टेक्स्ट बुक. ओके, लेट मी चेंज द कलर. सो फर्स्ट इज लिविंग थिंग्स फी, एल आई वी आई एन जी, लिविंग टी एच आई एन जी एस, थिंग्स एफ डब्ल्यू एल, फील. लिविंग थिंग्स फील, लिविंग थिंग्स क्या कर सकते हैं? फील कर सकते. लाइक हम फील कर सकते हैं, अगर ठंडी रही तो हमको ठंड लगती, गर्म टेम्परेचर समर सीजन रहा तो हमको गर्मी होती. ओके, रेनी सीजन है तो हम भीग जाते, गीले होते, तो हम ये चीज़ें क्या कर सकते? सेंस कर सकते, फील कर सकते. हैव एच ए वी, हैव वाई ओ यू ई वी आर एवो टी एच ओ यू जी एच टी थॉट डब्ल्यू एच वाई वाई, हैव यू एवो थॉट वाई ओ यू आर आर एच ए एन डी एस, हैंड्स एम ओ वी ई मूव ए डब्ल्यू ए वाई अवे ओ एन ऑन टी ओ यू सी एच आई एन जी, टचिंग A N Y N E H O T, hot, O B E O B J E C T S, objects. Our hands move away on touching any hot objects. मतलब हमारा हाथ अपने आप पीछे हो जाता अगर हम कोई हॉट ऑब्जेक्ट को टच करें. हॉट ऑब्जेक्ट लाइक अगर गैस है. ओके, गैस पे कोई वेसल है, यूटेंसिल है, कोई भी बर्तन है और वो गर्म है, तो हम उसको टच करते कि डायरेक्टली जाके? नो, अगर हमने गलती से भी टच किया तो हमारा हाथ जल्दी से क्या करते हैं? हम मूव बैक करते, पीछे हो जाता. क्यों? बिकॉज इट इज़ हॉट. हम फील कर सकते कि वो बहुत ज़्यादा गर्म है. डब्ल्यू ई बी पी यू डब्ल एल पुल, बी एस सी के बैक, ओ यू आर आर एच ई एन डी एस, हैंड्स, डब्ल्यू एच ई एन विन पी आर आई सी के डी प्रिक, बी वाई बाय एन ई डबल डी एल ई नीडल. हम क्या करते हैं अगर किसी ने हमको प्रिक किया, मतलब चुबाया. प्रिक करना मीन्स चुबाना. नीडल मीन्स इंजेक्शन की नीडल हो या कोई भी दूसरी नीडल हो. तो हमें अगर किसी ने चुबाया तो हम क्या करते हैं? अपना हाथ जल्दी से पीछे ले लेते हैं. वाई? बिकॉज वो पेन करता, दुखता. अगर हमको किसी ने कुछ चुबाया या चूटी मिल जाए तो हम क्या करते? जल्दी से अपने आप अपने हैंड को क्या कहते हैं? पीछे लगता है. बिकॉज इट हर्ट्स. वो फीलिंग क्या रहेगी हमारी? हर्ट वाली फीलिंग. डब्ल्यू ई वी एफ डब्ल्यू एल, फील द चेंज, सी एच एन जी चेंज, आई एन एन टी ई एम पी ई आर ए टी यू आर ई टेम्परेचर, ए एस एस टी एच ई द, डब्ल्यू ई ए टी एच ई आर वेदर, सी एच ए एन जी ई चेंज. We feel the change in temperature as the weather change. अगर गर्मी है तो हमको पता चलता है, सर्दी है हमें पता चलता है, ह्यूमिड क्लाइमेट है हमें पता चलता, बारिश होने वाली वी कैन अंडरस्टैंड, क्योंकि टेम्परेचर चेंज होता है. जैसे जैसे टेम्परेचर चेंज होता हमारे बॉडी में भी चेंजेस होता है. सो वी कैन फील दैट. आर सेंस ऑर्गन्स, ओ यू आर आर एस सी एन एस ई, सेंस ओ आर जी एन एस, ऑर्गन्स. हमारे सेंस ऑर्गन्स क्या है? Eyes, ears, nose, tongue and skin. E-Y-E-S, eyes, ear, E-A-R-S, ears, N-O-S-E, nose, T-O-N-G-U-E, tongue, A-N-D, and S-K-I-N, skin. हमारे sense organs का eyes, eyes से हम देख सकते, ears, we can hear it, मतलब हम सुन सकते, nose, we can smell good, bad, we can breathe, tongue, हम taste कर सकते, स्वीट है, बिटर है, सॉल्टी है. एंड स्किन, हम स्किन से फील कर सकते कि गर्मी है, लाइक चेंज इन वेदर. कोई हमें टच किया तो हमें पता चलता, किसी ने हमारे स्किन पर गर्म चीज़ लगाई है, किसी ने प्रिक किया है, आइस लगाया, तो हमें ये सब चीज़ें क्या होती? फील होती. सो आर्स वी कैन फील विद द हेल्प ऑफ स्किन. ई एन ए बी एन एनेबल यू एस आस टू एफ डबल ई एल, फील टी एच ई द, सी एच ए एन जी ई एस, चेंजेस ए आर ओ यू एन डी अराउंड यू एस अस, अनेबल अस टू फील द चेंजेस अराउंड अस. ये फाइव सेंस ऑर्गन्स हमें क्या करते हैं? हेल्प करते कि हम अपने आस पास के चेंजेस को क्या करें? फील करें. टी एच ओ यू एच दो पी एल ए एन टी एस, प्लांट्स, एल ए सी के लैक, एस सी एन एस सी सेंस, ओ आर जी एन एस, ऑर्गन्स.
they के can कैन easily इजिली एफ डबल फील changes चेंजेस दो प्लांट्स lack सेंस organs. भले प्लांट्स के पास सेंस organ नहीं है बट फिर भी वो क्या कर सकते हैं, वो चेंज को फील कर सकते हैं. अ पी एल ए एन टी प्लांट जी आर ओ डब्ल्यू एच आई एन जी ग्रोइंग आई एन एन पी डबल ओ आर पुअर एल आई जी एच जी लाइट सी ओ एन डी आई टी आई ओ एन एस कंडीशन एच ए एस हैज टी ई एन डी ई एन सी वाई टेंडेंसी टी ओ टू जी आर ओ डब्ल्यू ग्रो टी डब्ल्यू टी ओ डब्ल्यू ए आर डी एस वर्ड्स टू वर्ड्स एस यू एन सन एल आई जी एच टी लाइट. अगर प्लांट को कम लाइट मिले सो वो क्या करता, वो अपना डायरेक्शन मूव करता जहाँ पे सन प्रॉपर सनलाइट है, जहाँ पे वो अपना डायरेक्शन. इफ सपोज दिस इज योर दिस इज ओके जस्ट अ सेकेंड सपोज दिस इज योर प्लांट ओके दीज आर दी लीव्स. ये प्लांट है और यहाँ पर सन है. सो व्हाट डज दिस प्लांट विल डू, दिस प्लांट विल टर्न टूवर्ड्स द सन. ये जो प्लांट है वो कहाँ मूव होगा, सन की तरफ. सो दिस इज द फील ऑफ प्लांट. एस ओ एम इज सम टी आर डबल ई एस ट्रीज एस एच ई दी शेड टी एच ई आई आर देयर L E A V E S leaves, I N N A U T U M N autumn, A N D and G A I N again, P R O D U C produce, L E A V E S leaves, I N N S P R I N G spring. Some trees shed their leaves in autumn and again produce leaves in spring. कुछ trees क्या करते हैं, अपने leaves झड़ा देते हैं autumn में. shed करना means गिर जाना, एंड स्प्रिंग में वो लीव्स क्या होते हैं, वापस आ जाते. सो हियर एन एग्जाम्पल ऑफ ओक ट्री इज गिवन टू यू ऑल. ओक ट्री एक ऐसा ट्री है जो ऑटम में, ऑटम सीजन मीन्स जो समर और रेनी के बीच में आता है, वो ऑटम सीजन में क्या कहते हैं, अपने जो लीव्स है वो शेड कर देते. एंड स्प्रिंग सीजन में क्या कहते हैं, पूरे लीव्स वापस आ जाते हैं. सो दिस इज द फील, दिस इज हाउ द ट्रीज फील द चेंजेस. इस तरीके से ट्रीज क्या फील कर सकते हैं, एनवायरमेंटल चेंजेस फील कर सकते हैं. ओके सो लिविंग थिंग्स ब्रीथ. एल आई वी आई एन जी लिविंग, टी एच आई एन जी एस थिंग्स, बी आर ई ए टी ब्रीथ. लिविंग थिंग्स ब्रीथ. टी एच एस टी एच आई इज दिस, आई एस इज ओ एन यू वन, ओ एफ ऑफ द most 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 inte resting interesting chartecter isticus characteristics. So breathing is the most most interesting characteristics. सबसे important human living things में क्या है, breathe करना means सांस लेना is known as breathing. So most बहुत जरूरी because लिविंग ऑर्गेनिजम्स बिना ब्रीथ करे रह ही नहीं सकते, बिकॉज अगर वो ब्रीथ नहीं करेंगे दे विल डाई. कैरेक्टरिस्टिक्स ओ एफ ऑफ अ एल आई वी आई एन जी लिविंग टी एच आई एन जी एस थिंग्स टी एच ए टी दैट डी आई एस टी आई एन जी यू आई एस एच ई एस डिस्टिंग्विशेस आई टी एट एफ आर ओ एम फ्रॉम अ एन ओ एन नॉन L I V I N G living T H I N G thing distinguish it from a non living thing. मतलब living thing और non living thing में सबसे बड़ा डिफरेंस क्या है कि living things breathe करते, non living things do not breathe. P L A C E place a H A N D hand O and on Y O U R your C H E S T chest. Place your hand on your chest. आप हमारा हाथ हम क्या करेंगे, what the क्या बोल रहा हूँ कि आपका हाथ chest के ऊपर place करो. W H T what D I D did Y O U F W L feet.
आप क्या फील करते हो, व्हाट डू यू फील? जब हम अपना हाथ चेस्ट पे रखेंगे तो हमको क्या फील आता है कि हमारा चेस्ट अप डाउन एयर इन, अगर एयर अंदर गई तो ऊपर होता, थोड़ा सा एयर बाहर निकली तो डाउन होता, मतलब थोड़ा नीचे प्रेस होता। सो WEB, F-I-N-D, फाइन। आप लोग ये खुद घर पे कर सकते हो। आप अपना चेस्ट पे हाथ हाथ रखिए और जोर से ब्रीद, टेक इन ब्रीद एंड गिव आउट कार्बन डाइऑक्साइड, सो यू कैन फील द मूवमेंट ऑफ चेस्ट। इसके वजह से आप आपके चेस्ट का मूवमेंट फील कर सकते हैं। WEB, FIND, फाइन। TH-AT, दैट। OURR, CHEST, चेस्ट। GOES, गोस। UP, अप। WHEN, वेन। WEV, TAK, टेक। IN, AIR, एयर। हमें क्या फील होता है कि जब हम एयर अंदर लेते हमारे चेस्ट क्या होता है, थोड़ा सा ऊपर आता। AND, एन। GOES, गोस। DOWN, डाउन। WHEN, वेन। WEB, EXPEL, एक्सपेल। AIR, एयर। मतलब हम जब एयर बाहर लेते, एक्सपेल मीन्स आउट, एयर को बाहर छोड़ते हैं, तब हम क्या फील करते कि हमारा चेस्ट क्या और नीचे थोड़ा नॉर्मल हो रहा। इन करे तो थोड़ा अप, एक्सेल करे तो डाउन। DHI इज दिस। ENTIRE, एंटायर। PRO, CESS, प्रोसेस। OF, ऑफ। TAKING, टेकिंग। IN, FRESH, फ्रेश। AIR, एयर। AND, एंड। GIVING, गिविंग। OUT, आउट। USED, यूज्ड। AIR, एयर। ISS, CALLED, कॉल। BREA, TH-ING, ब्रीदिंग। ये पूरे प्रोसेस को, मतलब कौन से प्रोसेस को, एयर इन लेना और एयर को बाहर छोड़ना, इन टेकिंग इन गिविंग आउट, ये प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, दिस प्रोसेस इज नोन एज ब्रीदिंग। द प्रोसेस इज नोन एज ब्रीदिंग। हम इन क्या करते हैं, वी इन ऑक्सीजन, ओके, O2, एंड गिव आउट कार्बन डाइऑक्साइड, ओके। दिस इज CO2, मीन्स कार्बन डाई ऑक्साइड, एंड O2 मीन्स ऑक्सीजन। वी टेक इन ऑक्सीजन एंड गिव आउट कार्बन डाइऑक्साइड। ALL, LIVING, लिविंग। THING, इज थिंग्स। NEED, नीड। AIR, एयर। TO2, BREA, THE, ब्रीथ। ऑल लिविंग थिंग्स नीड एयर टू ब्रीथ। सारे लिविंग थिंग्स को क्या चाहिए, एयर फॉर ब्रीदिंग। HUMAN, ह्यूमन। BAINGS, बींग्स। AND, एंड। MOST, मोस्ट। ANI, MALS, एनिमल्स। BREATHE, ब्रीद। सारे ह्यूमन बींग्स और बहुत सारे एनिमल्स ब्रीद। THROUGH, थ्रू। THEIR, देयर। NOSE, नोज। एंड LUNGS, लंग्स। बहुत सारे एनिमल्स और ह्यूमन बींग्स। ह्यूमन बींग्स मीन्स हम किसके हेल्प से ब्रीथ करते हैं, वी ब्रीथ विद द हेल्प ऑफ नोज एंड लंग्स। नोज और लंग्स के हेल्प से हम क्या करते हैं, ब्रीथ करते हैं, ओके। सो लुक एट दिस फिगर विच इज गिवन ऑन पेज नंबर 199 ऑफ योर बुक। सी, हम दिस इज योर नोज, ये हमारी नोज है, हम उसमें उसे एयर इन लेते हैं एंड इट गेट्स ट्रांसफर टू द लंग्स। वो हमारे लंग्स में ट्रांसफर होती है, जिसके वजह से लंग्स के बाद वो अब हमारे पूरे डिफरेंट बॉडी पार्ट्स में रोटेट होती है, ओके। सो इन द सेम वे ये हमारा प्रोसेस है ह्यूमंस और बहुत सारे एनिमल्स का, बट सम एनिमल्स, फ्रॉग्स ब्रीथ थ्रू देयर स्किन अंडर वाटर। फ्रॉग्स किसके थ्रू ब्रीथ करते हैं, उनके स्किन के थ्रू, जब वो वाटर के अंदर रहता है। प्लांट्स यूज टाइनी पोर्स इन देयर लीव्स कॉल्ड स्टोमेटा फॉर ब्रीदिंग। अब प्लांट्स भी ब्रीथ करते, सो प्लांट्स किसके थ्रू ब्रीथ करते, दे ब्रीथ थ्रू
स्टोमाटा, दिस इज स्टोमाटा विच इज प्रेजेंट ऑन दी लीव्स, वो लीव्स के ऊपर प्रेजेंट रहते हैं, हमें अंडर माइक्रोस्कोप ही दिखाई देते हैं, हमें ऐसे डायरेक्टली वो दिखाई नहीं देते. सो प्लांट्स ब्रीथ थ्रू स्टोमाटा. प्लांट्स किसके थ्रू सांस लेते हैं? स्टोमाटा के थ्रू. ह्यूमंस मतलब हम किसके थ्रू सांस लेते हैं? नोज एंड लंग्स. फ्रॉग्स ब्रीथ थ्रू स्किन. फ्रॉग्स स्किन से ब्रीथ करते जब वो वाटर के अंदर रहते, जिससे फिशेज, फिशेज ब्रीथ थ्रू गिल्स. फिशेज किससे ब्रीथ करते? थ्रू गिल्स. INSECTS इंसेक्ट्स. SUCH सच. AS as कॉकरोचेस ब्रीथ थ्रू न्यूमरस एयर होल्स विच आर फाउंड अलोंग द साइड ऑफ देयर बॉडी. इंसेक्ट्स लाइक कॉकरोच. सी हमें पता है कॉकरोच का ऐसे शेप रहता है, राइट? इट हैज विंग्स. ओके, सो कॉकरोच के पूरे बॉडी पे ऐसे छोटे छोटे होल्स थे, टाइनी होल्स. वी कॉल्ड इट हैज टाइनी होल्स. सो दे ब्रीद विद द हेल्प ऑफ टाइनी होल्स. ये छोटे छोटे होल्स के थ्रू वो क्या करते हैं? ब्रीद करते हैं. अच्छे वी हैव यू इफ यू आर एवर सीन योर बुक टेबल्स एंड बाईसाइकिल ब्रीदिंग. डेफिनेटली नॉट. मतलब हमने कभी देखे है क्या हमारी बुक्स ब्रीथ करी, टेबल ब्रीथ करा या बाईसाइकिल ब्रीथ करा? नो. नॉन लिविंग थिंग्स डू नॉट ब्रीथ. नॉन लिविंग थिंग्स ब्रीथ करते क्या? नो, दे डू नॉट ब्रीथ. सो नाउ दिस इज द डिफरेंस बिटवीन नॉन लिविंग थिंग्स एंड लिविंग थिंग्स एंड नॉन लिविंग थिंग्स. फर्स्ट, लिविंग थिंग्स मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. लिविंग थिंग्स एक जगह से दूसरी जगह मूव करते. नॉन लिविंग थिंग्स डू नॉट मूव. लिविंग थिंग्स ग्रो अप टू सर्टेन हाइट. लिविंग थिंग्स कुछ हाइट पे ग्रो होता है. नॉन लिविंग थिंग्स ग्रो ही नहीं होते. लाइक अगर हमारे पास आज पेन है, कल दूसरा पेन और लंबा हो जाएगा क्या वो पेन, या पेंसिल लंबी होगी क्या? नो, इट विल रिमेन एज इट इज. वो जैसी है वैसी ही रहेंगी जब तक हम उसको शार्प नहीं करेंगे. अगर हम शार्प करें तो वो स्मॉल होती, अगर नहीं करें तो इट विल रिमेन एज इट इज. लिविंग थिंग्स रीप्रोड्यूस. मतलब वो यंग वंस प्रोड्यूस करते हैं. लाइक हेन गिव्स चिक्स, ह्यूमन प्रोड्यूस बेबीज. इन द सेम वे नॉन लिविंग थिंग डू नॉट प्रोड्यूस. पेंसिल पेंसिल प्रोड्यूस करता गया? नो. सो दे डू नॉट रीप्रोड्यूस. नीड फूड फॉर एनर्जी एंड ग्रोथ. लिविंग थिंग्स को क्या चाहिए? वी नीड फूड. हमें खाना चाहिए, एयर चाहिए, वाटर चाहिए. क्यों होना हमें? बिकॉज वी नीड एनर्जी एंड ग्रोथ. मतलब हमको ताकत भी होना और हम उसके थ्रू क्या होते हैं? ग्रो होते हैं. हमारी हाइट इंक्रीज होती, हमारी हेल्थ इंक्रीज होती. सो दिस इज़ द नीड ऑफ फूड. बट लिविंग थिंग्स को फूड लगता है कि हमारे टेबल को फूड देना पड़ता हमें, हमारे पेंसिल या पेन को फूड देना पड़ता, बुक्स को फूड. नो, नॉन लिविंग थिंग्स डू नॉट नीड फूड. कैन लिविंग थिंग्स कैन फील थिंग्स और चेंजेस अराउंड देम. नॉन लिविंग थिंग डू नॉट फील. अब अगर बारिश हुई तो हम जल्दी से अम्ब्रेला या रेनकोट ले लेते हैं. बट अगर बाहर हमारी व्हीकल खड़ी है, मतलब बाइक खड़ी है, बाईसाइकिल खड़ी है, तो वो भागकर अंदर आती क्या कि बारिश हो रही बाहर? नो, इट रिमेन एज इट इज़. बिकॉज नॉन लिविंग थिंग्स फील नहीं कर सकते. उनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि बारिश हो रही या गर्मी हो रही, वॉट एवर मे बी द क्लाइमेट. द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज ब्रीथ. मीन्स दे टेक इन ऑक्सीजन एंड गिव आउट कार्बन डाइऑक्साइड. दे डू नॉट ब्रीथ. नॉन लिविंग थिंग्स डू नॉट ब्रीथ. ये ब्रीथ नहीं करते. सो नेक्स्ट वी विल गो टू दी एक्सरसाइज पेज नंबर 201. विच ऑफ दीज आर नेचुरल? A1, A. टिक द करेक्ट आंसर्स इन द स्पेस प्रोवाइड. आपको ये जो स्पेस दिया है उसमें से करेक्ट आंसर चूज करके टिक करना. विच ऑफ दीज आर नेचुरल थिंग्स? कौन सी चीज़ें नेचुरल? फैन नेचुरल? नो. फैन मैन मेड है. क्लाउड, बादल? येस, इट इज़ अ नेचुरल. ब्रिज? इट इज़ अ मैन मेड. फिशेज ब्रीथ थ्रू. फिश किसके थ्रू ब्रीथ करती? स्किन के थ्रू. एयर होल्स और गिल्स. स्किन के थ्रू कौन ब्रीथ करता? फ्रॉग. ओके, एयर होल्स कॉकरोचेस इंसेक्ट्स एंड गिल्स. फिशेज ब्रीथ थ्रू गिल्स. प्लांट्स ब्रीथ थ्रू स्टोमाटा. ओके, लंग्स के थ्रू कौन ब्रीथ करता? ह्यूमंस. एंड स्किन के थ्रू अगेन फ्रॉग. फ्रॉग और एनी एनिमल, अदर एनिमल्स.
फोर्थ वन, विच ऑफ दीज कैन फील? वॉच, हमारी वॉच को फील होता क्या? नो, बिकॉज इट इज नॉन लिविंग. वाटर, वाटर को फील होगा? नो. एनिमल्स, हम एनिमल्स को मारे या तो एनिमल्स को मारे तो वो भागते, राइट? उनको अगर चोट हुई तो वो रो, मार लगा तो वो रोते. सो इन द सेंस एनिमल फील्स. ओके, नेक्स्ट बी वन, मैच द फॉलोइंग. फर्स्ट प्लांट हैव, यस, टोमेटा. रिप्रोडक्शन, लिविंग थिंग्स. रिप्रोडक्शन मीन्स प्रोड्यूस बेबीज. रिप्रोडक्शन मीन्स प्रोड्यूस बेबीज. बर्ड्स एंड फिशेज आर लिविंग थिंग्स. ओके, आईज एंड नोज आर सेंस ऑर्गन्स. बिल्डिंग्स आर नॉन लिविंग थिंग्स. ओके, सो दिस इज योर क्वेश्चन नंबर ए एंड बी, गिवन ऑन द पेज नंबर 201. ये ए और बी आपके टेक्स्ट बुक के पेज नंबर 201 में है. आप जस्ट पॉज द वीडियो एंड कॉपी इट. नेक्स्ट इज योर होमवर्क. लर्न एंड राइट डिफ्रेंशिएट बिटवीन लिविंग एंड नॉन लिविंग थिंग्स. आप लोग ये लिविंग एंड नॉन लिविंग थिंग्स का जो डिफ्रेंशिएशन है वो लर्न एंड यू विल राइट इट टू टाइम्स. आप दो बार लिखेंगे, देन यू विल सॉल्व दिस ए एंड बी इन योर होमवर्क ऑल्सो. एंड यू विल लर्न द वर्ड्स विच आर गिवन ऑन योर इन योर टेक्स्ट बुक पेज नंबर 200. ओके, 200. न्यू वर्ड्स लाइक लोकोमोशन का मतलब क्या होता, होपिंग मतलब रिप्रोडक्शन, ब्रीथिंग, सेंस ऑर्गन. यू हैव टू गो ओपन योर टेक्स्ट बुक पेज नंबर 200 एंड राइट डाउन दी वर्ड्स टू टाइम्स. ओके, इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल डू पार्ट सी डी ई ऑफ योर टेक्स्ट बुक. सो बिफोर दैट डोंट सॉल्व इट. And if you want, you can find the answers. अगर आपको answers पता है तो आप आपके rough book में लिख सकते. Okay? So we will stop our today's lecture here. Thank you and see you in the next lecture.